وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل احترام بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں رمضان کے اس آخری عشرے کے ان پروگرامات کی سیریز میں اللہ عز و جل رضا کے اصول کی تڑپ میں آپ تمام جو ہیں ہم سب جمع ہیں اس تمام مجلسوں میں آپ تمام کا جو سو استقبال ہے سب سے پہلی بات قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یقیناً ہم نے اس قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے لیل یعنی وہ رات اور قدر یعنی تقدیر والی رات آج 21ویں شب ہے اس بات کی ساری عقیدت کے ساتھ مجھ کو اور آپ کو یہاں جمع ہونا ہے کہ ممکن ہے آج ہی لیلۃ القدر ہے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں حدیث میں ارشاد فرمایا کہ آخری عشرے میں اور تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ممکن ہے کہ 5 تاک راتوں ہی میں لیلۃ القدر ہے لیکن یہ بات ہمارے لیے واضح ہو جانی چاہیے کہ لیلۃ القدر ہمیشہ صرف ایک رات کو نہیں رہتی لیلۃ القدر کی جو تاریخ ہے وہ بدلتی رہتی ہے جس کی دلیل خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہے کہ جہاں حدیث میں ایک جگہ آیا ہے کہ قرآن مجید کا نزول 24ویں شب کے بعد ہوا تو مطلب 25, 26, 27 یعنی قرآن مجید جو نازل ہونا شروع ہوا وہ لیلۃ القدر کو ہوا تو جب نزول شروع ہوا اس وقت کی جو لیلۃ القدر تھی وہ 24ویں شب کے بعد کی تھی دوسری دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا کہ مجھے میرے خواب میں لیلۃ القدر کی نشانی بتا دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ میرے ماتھے پہ کچی مٹی ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں صحابہ کرام کو ایک دن فجر کی نماز پڑھائے اور آخری عشرہ وہ تھا اسی دن رات کو بارش ہوئی تھی اور جب بارش ہوئی تو مسجد نبوی کا جو چھت تھا وہ کھجور کے پتوں کا تھا پانی جو سو مسجد میں بہتا ہوا آیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ختم کی اور صحابہ کی طرف اذکار پڑھنے کے لیے پلٹے تو صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر وہ جو بارش کا پانی تھا وہ کچی مٹھی آپ کے ماتھے پر دیکھی یہ جو شب تھی یہ 21ویں شب تھی جو آج کی ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 21ویں لیلۃ القدر ثابت ہے اس کے علاوہ کئی صحابہ کرام کو ایک سال میں خواب آیا جس میں لیلۃ القدر آخری 7 راتوں میں تلاش کرنے کے لیے خواب میں بتایا گیا تو کئی صحابہ کرام نے جب اس خواب کا تذکرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما تم سب کے خواب میں جو اس اکسانیت ہے لہذا آخری 7 راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو تو 27ویں ہے اگر یہ مسلکی ضد کسی کے اندر ہے تو عظیم نعمتیں جو سو کھو جانے کا جو سو ڈر ہے ممکن ہے کہ آج کی رات لیلۃ القدر ہے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو سے بات تھی وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ لیلۃ القدر کیا ہے 1000 مہینوں سے بہتر ہے علامہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں سورۃ القدر کی تفسیر لکھتے ہوئے کہا من الف شہر سے مراد یہ ہے کہ 1000 ایسے مہینے جس میں لیلۃ القدر نہیں ہے 1000 ایسے مہینے جس میں لیلۃ القدر نہیں ہے اس میں اعمال کا جو اجر و ثواب ہے وہ لیلۃ القدر کی ایک رات میں کرنا وہ 1000 ایسے مہینے جس میں لیلۃ القدر نہیں ہے اس سے افضل ہے یعنی آج کی رات میں 2 رکعت نفل نماز خشوع سے ادا کر لینا 1000 مہینے جس میں لیلۃ القدر نہیں ہے اس سے افضل ہے اور پھر دوسری حکمت علامہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے یہ فرمائی کہ دوسری گزشتہ قوموں کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تھی اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی عمریں عطا کی تھی 900 سال کی عمر ہے 1000 سال کی عمر ہے لیکن اس امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عمریں 60 سے 70 کے درمیان ہوں گی لیکن یہ عظیم نعمت جو لیلۃ القدر ہے 60 سے 70 سال کی عمر میں اگر لیلۃ القدر انسان شعور میں آنے کے بعد اگر گھر 40 مرتبہ بھی انسان کو لیلۃ القدر مل جاری تو 1000 مہینے سے افضل رات اس کو مل جاری گویا 40 راتیں لیلۃ القدر اپنی زندگی میں کوئی آدمی لے رہا تو 40000 سال جو لیلۃ القدر سے جدا ہے ویسی عبادت کا موقع اس کو مل جا رہا
तो ये बड़ी अदीम नेमत है। वमा दराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, तनज़लुल मलाइकतु वर्रूह। मलाइका और जिब्रील अलैहिस्सलाम का नुज़ूल आसमानी दुनिया से जमीनों पर होता है, हत्ता के जमीन भर जाती है फरिश्तों से, लेकिन ऐसे मुकाम पर फरिश्ते दाखिल नहीं होते जहां शिर्क की जगह है, जहां कब्र परस्ती है, जहां अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत की जा रही, जहां तस्वीर कशी है, जहां जिस घर में कुत्ता बंधा हुआ है या और जो वजूहात अहादीस में आई है, ऐसी जगहों पर फरिश्तों का दखल नहीं होता। तो कब तक रहेगी? फजर की नमाज तक। फजर की नमाज का वक्त जब तक शुरू होगा तब तक के ये फजीलतें रातों की जो बरकरार रहेगी। अल्लाह ताला हम सबको लैलतुल कद्र इस साल भी अता कर दें। आमीन। अल्लाहुम सल्ली व सल्लम अला नबीना मुहम्मद। इस मुख्तसर सी बात के बाद लैलतुल कद्र इंट्रोडक्शन के ये जो सीरीज इंशाल्लाह अब आपके सामने चलाई जाएगी वो शेख इकबाल केलानी साहब की किताब कबीरा और सगीरा गुनाहों की जो किताब है, किताबुल कबाइर वस्सगाइर, इससे मुतालिक अहम बातें इंशाल्लाह हम इस सीरीज़ में इंशाल्लाह सीखने की कोशिश करेंगे आने वाले 210 दिनों में। इसमें तरतीब ये होगी कि 200 शेख मोहतरम ने जो 6 अलग अलग कैटेगरीज में कबीरा गुनाह जो कुरान और सुन्नत में आए उसको बयान किया, उसके साथ साथ इंशाल्लाह फिक्ह पर मुख्तसर डिस्कशन करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को भी साथ ही साथ आपके सामने इंशाल्लाह पेश करने की कोशिश करेंगे जो उस उनवान से रिलेटेड है। सबसे पहला जो चैप्टर है इकसामुज़्ज़ुनूबी, गुनाहों के इकसाम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इंसानों को जब दुनिया में भेजा आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को, हदीस में वाज़ह तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल्लु बनी आदम खताउन, आदम अलैहि सलाम की और औलाद चाहे मर्द हो या औरत हो खताकार है। इंसान से खता होना ये जो उसके लिए वाजिबी अमल है, लेकिन खता होने के पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सबसे बेहतर गुनहगार वो है जो गुनाह होते ही उसे एहसास हो जाए और पछतावा हो जाए अल्लाह अज़्ज़ा वजल के करीब और अपने गुनाह का इकरार करके अल्लाह अज़्ज़ा वजल से तौबा इस्तिगफार करे और दोबारा उस गुनाह की तरफ ना जाए। लिहाजा हदीस दोस्तों हम में से हर कोई जो बैठे हुए या कोई फरिश्ते तो नहीं है, इसलिए कि जिन्नात और इंसान की तो सिफत ही नहीं है पाक रहना। सिर्फ फरिश्तों की सिफतों में से सिफत एक है, फरिश्ते नाफरमानी करते नहीं, अल्लाह ताला बनाए उनको ऐसा। कुरान मजीद में अल्लाह ने यही इरशाद फरमा फरिश्तों के बारे में, वो उसी बात की इत्तेबा करते हैं जिस बात का हुक्म हमने दिया है। फरिश्तों की सिफत में नहीं है नाफरमानी, इंसान और जिन्नात की सिफत में नाफरमानी है। और इंसान फिर रुजू भी करता है जो ईमान वाला होता है, जो अल्लाह की इताअत की मोहब्बत में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की मोहब्बत में है, वो लोग रुजू करने वाले होते हैं। तो इंसान होने के नाते, बनी आदम होने के नाते, जो जिंदगी का हमारे रोजमर्रा का हिस्सा है गुनाह और खता, उसके बारे में तालीमात हासिल कर लेना जरूरी है ताकि गुनाहों को समझने में, गुनाहों से बचने में, गुनाहों को स्टडी करने में, गुनाहों को लोगों को बताने में, गुनाहों से लोगों को रोकने में, तमाम मामलात में आसानी हो सकती है। इसलिए इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी दो जरूरियात है, एक है गुनाह से बचना, दूसरा है नेकी का करना। इंसान गुनाह से बचता है ये खुद एक नेकी है, इंसान एक नेकी करता है ये खुद अपने आप में नेकी है। तो इस एतबार से ये सब्जेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर चुना गया। उलमाए कराम की रहनुमाई जो यहाँ पर फिक्र के हवाले से और जराज कौल के हवाले से, कुरान और सुन्नत के हवाले से जो उलमाए कराम ने पेश किया, यही किताब से इंशाल्लाह हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला चैप्टर गुनाहों के इकसाम। गुनाहों के दो इकसाम उलमाए कराम ने बांधे कुरान हदीस से। एक वो गुनाह जो कबीरा है, कबीरा गुनाह से मुराद वो कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल का अजाब भी बड़ा शदीद है उस गुनाह के लिए। अल्लाह का निजाम यह है कि अल्लाह तआला ने जब इंसानों को दुनिया में भेजा तो इंसानों को वादे तौर पे बता दिया कि जिंदगी का तरीका क्या है। जिंदगी के तरीके में जो काम करने के लिए कहा गया वो भी इबादत है, जिंदगी के तरीके में जो काम नहीं करने के लिए कहा गया उससे रुकना भी इबादत है। अब इंसान जो नहीं करने के लिए कहा गया अगर वो करता है तो वो गुनाह है, और इंसान को जो करने के लिए कहा गया वो नहीं करता है तो गुनाह हो जाता है। अब यह गुनाहों में पहला गुनाह कैटेगरी यह है जो सगीरा गुनाह है। सगीरा गुनाह यानी ऐसे गुनाह जिस पर अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वईद बयान नहीं की, वार्निंग बयान नहीं की, अजाब का जिक्र बयान नहीं किया, लानत का जिक्र बयान नहीं किया, ये सगीरा गुनाह। इसकी कैटेगरी आज की क्लास में आखिरी सेशन में इंशाल्लाह पढ़ लेंगे, लेकिन बेसिक जो हमारा मौजू है वो कबीरा गुनाह है। कबीरा गुनाहों के बारे में अल्लाह तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم सैयातिकुम वनुदखिलकुम मुदखलन करीमा। अगर तुम इन बड़े बड़े गुनाहों से बचे रहोगे जिनसे तुमने तुम्हें हमने रोका है तो हम तुम्हारी छोटी छोटी बुराइयों को दूर कर देंगे और तुम्हें इज्जत की जगह दाखिल करेंगे। कुरान मजीद से कबायर और सगायर दोनों गुनाह की दलील है जो सूरह आल इमरान के आयत 31 में दर्ज की गई और उलमाए इकराम ने यहां पर पेश की। तो पहली बात यह है कि इंसान के लिए कबीरा गुनाहों से बचना, बचा
नेकी कर लिया। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलेखा के हमले से बचे, वो खुद एक नेकी है। कोई भी बुरे जो सो काम की तरफ दावत दी गई, उस कबीरा गुनाह से आप बच गए, बच जाना नेकी है। और ये जो बच जाते ये नेकी है, ये नेकी कफारा बन जाती जिंदगी में जो छोटे छोटे गुनाह कर जाते। तो सगीरा गुनाह का उसूल ये है कि नेकियों के जरिए अल्लाह ताला गुनाहों की मगफिरत कर देता है। जैसे वुदू अगर हम किए हैं, वुदू करते जैसे हाथ धोते, हाथ से धोए हुए गुनाह अल्लाह ताला माफ कर देते हाथ से किए हुए। पैर जब धोते हैं, पैरों से चलकर जिस बुराई की तरफ गए थे वो बुराई को अल्लाह ताला पैरों से जैसे झड़ा देते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला आशुरा का रोदा है, एक आशुरा दूसरे आशुरा के दरमियान के सगीरा गुना अल्लाह माफ कर देते हैं। एक उमरा दूसरे उमरा के दरमियान के गुना माफ हो जाता है। मगरिब पढ़ के ईशा के दरमियान जितने सगीरा गुना है दो नमादा कफारा बन गए। एक उमरा दूसरे उमरा के दरमियान का जो सो कफारा है, वो रमदान से लेके ये रमदान जितने रमदान के रोजे हैं ये सब एक दूसरे के साल के दरमियान के जो सो कफारा बन जाएंगे। तो सगीरा का उसूल ये निजाम अल्लाह ताला की ये है, इंसान को पता भी नहीं चलता, नेकी करता उसके गुना अल्लाह अज़्ज़ोजल झड़ा देता है। लेकिन कबीरा के लिए बुनियादी उसूल यह है कि उसके लिए खालिस तौबतन नसुआ अल्लाह अज़्ज़ वजल के दरबार में की जाए और उस बुराई को छोड़ दिया जाए। दूसरा अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم हर नमाज गुज़िश्ता नमाज तक के जुमा यानी हफ्ते भर के और रमजान साल भर के गुनाहों का कफारा है, बशर्ते के कबीरा गुनाहों से जो बचा जाए। सगीरा गुनाह को जो नेकियां खत्म कर दी थी इंसान के, शर्त यह है कि कबीरा से बचते हुए उन्हें जो नेकी की तरफ आगे बढ़ते रहना और सगीरा से अल्लाह अज़्ज़ वजल से उम्मीद रखना कि नेकियां जो सो गुनाहों को मिटा देंगी। दूसरा मसला ये कि कबीरा जो गुनाह है, कबीरा गुनाहों में दो कैटेगरी उलमा में बांटी है कि बाद कम दर्जे के गुनाह है और बाद बड़े दर्जे के गुनाह है। कबीरा में भी दो कैटेगरी है। पहली कैटेगरी कबीरा गुनाहों में यह है कि जिसका इर्तिकाब करने से एक मुसलमान इस्लाम से खारिज हो जाता, लेकिन यह मेरा और आपका काम नहीं, एक दूसरे पे कुफर का फतवा देते बड़े, जिसको तकफीर कहा जाता है। आज के जमाने में कई नौजवान बच्चे बच्चियां ऐसी हैं जो बड़े बड़े उलमा इकराम पे तकफीर का फतवा लगा देते, हरम के इमामों पर फतवा लगा देते, बड़े बड़े आइमा है इन्हों जो इस्लाम से खारिज है, इन्हों इस्लाम पर नहीं है, इन्हों मनज पर नहीं है, इन्हों खवारिज है, इन्हों फला है, ऐसे फतवे लगाना हमारा काम नहीं है। ये सिर्फ अहले इल्म वो भी बड़े लेवल के, जब सामने वाले पे हुज्जत कायम करेंगे और हक का उन्हें इनकार करेगा तब जाके उस पर फतवा लगेगा। बच्चे बच्चे मेरे जैसे उठ के अगर सामने बोलेंगे तुम काफिर हो गए, तुम मुनाफिक हो गए, तुम फला हो गए, ये काम हमारा जैसो नहीं है। लेकिन समझ आना, समझना ये मेरे और आपकी जैसो जिम्मेदारी है। तो पहला कबीरा गुनाह में कैटेगरी ये है जो मुसलमान अगर आदतन कर ले, अकीदतन कर ले, जानते बूझते कर ले, हक का इनकारते हुए करते हुए कर ले, तो फिर वो इस्लाम से खारिज हो जाता है। दूसरा कबीरा गुनाह यह है कैटेगरी, वो इस्लाम से खारिज तो नहीं होता लेकिन शदीद अजाब का मुस्तहिक बन जाता है। अब वो जो शदीद अजाब का मुस्तहिक बन जाता है वो दुनिया में तौबत और नसुहा से दूर कर सकता है, या वो दुनिया में कफारे के जरिए दूर कर सकता है, या वो दुनिया में जो हाकिम जो कबीरा गुनाह पर उसको अल्लाह तआला ने दुनिया में सजा देने के लिए कही वो सजा के जरिए दूर कर सकता है, वो भी एक तौबा का दूसरा तरीका है। लेकिन चूंकि हम हिंदुस्तान और दीगर मुल्कों में रहते हैं जहां पर इस्लामी हुकूमत नहीं है, जहां पर जो सो आपके लिए रूलिंग हदबंदी की नहीं लगा जाती, ऐसी सूरत में एक दूसरे को तो कोड़े नहीं मार सकते, एक दूसरे का हाथ आप नहीं काट सकते चोरी के लिए, ऐसी सूरत में उलमा किराम ने कहा है कि इंसान सिर्फ तौबा तो नसुहा का रास्ता इख्तियार करेगा, खालिस तौबा रुजू करते हुए बुराई का रास्ता छोड़ते हुए। तो पहली कैटेगरी कबीरा के अंदर यह है कि इंसान को चाहिए कि वो ऐसे अकीदतन आदतन गुनाह को छोड़ दें जो इस्लाम से खारिज कर देते। दूसरा आमाल में, अखलाकियात में, माशरे में और अपनी जाती जिंदगी के अंदर इंसान ऐसे गुनाह जो इस्लाम से खारिज तो नहीं होता लेकिन बड़ी गुनाह बड़े अजाब का मुस्तहिक बन जाता है, उससे भी अपने आप को इज्तनाब करे। अब इज्तनाब कैसा करेंगे, बचेंगे कैसा, इसलिए कि अपने पास हर गुनाह छोटा है, अपनी आदत कैसी है, चलता ना क्या होने का है, अल्लाह गफूर और रहीम है, चलने दियो, पूरी गाड़ी चल रही, नहीं आ रहा सो वाले को भी खींच के ले जाते, ये क्या है भाई, हर बात को सूद सूद बोले तो जिंदगी चलती क्या, लोन नहीं रहे तो जिंदगी कहां से गुजरेंगी, आज क्या था, तुम गाड़ी नहीं ले सकते, साइकिल नहीं ले सकते, तुम घर नहीं ले सकते, क्या फकीर की जिंदगी गुजारेंगे, फुटपाथ पे भीख मांगते गुजारेंगे। ऐसे जबरदस्त जहन साजी करने वाले ऐसे इंटेलेक्चुअल्स अपने जो सो माशरे में रहते आपको गुनाह की तरफ ले जाने का जल्दी करते, ऐसे इंटेलेक्चुअल से बच के रहना, उनका तो पैर और हाथ पूरा जहन के अंदर ही है, अपने को भी खींचने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे लोगों को खींच के अपन ऊपर कर लेना, नहीं तो हाथ ही नहीं देना उन लोगों ने तो अंदर ही खींच लेते, लिहाजा अपने आप को जो सो ऐसे गुनाहों से बचा के रखना। कबीरा से बचना ये भी एक नेकी है, कबीरा से बचेगा इंसान ये नेकी है, इसकी दलील क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा बंदा जब अपनी बीवी से अंबिसरी करता है तो यह अजर की बात है, यह नेकी की बात है। तो सहाबा किराम ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह कैसे नेकी की बात है, अगर कोई बंदा जिना करता है तो उसको गुनाह होगा, यकीनन होगा, अगर
अगर वो जीना नहीं करके अपनी बीवी से भी सरी करेगा तो यकीनन नेकी की बात है। तो कबीरा से बचना ये नेकी के दायरे के अंदर जो सो आता है। दूसरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ जो बंदों को सिखाई है कि जिसमें वाजे तौर पर बताया गया है कि इंसान की जो नेकियां होती हैं, इस अकीदत के साथ मुझको और आपको जिंदगी के अंदर नेकी करनी है कि नेकी का अल्लाह के पास अजर तो मिलेगा। अल्लाह के पास अजर मिलने के साथ साथ ये बुनियादी अकीदा मेरा और आपका होना चाहिए कि ये नेकी हमारे गुनाहों को मिटाने वाली है। और यही अकीदत अगर अपने अमल करने में है तब जाके किसी भी अमल का, चाहे आप किसी को एक आधा खजूर खिला दो या एक आधी पानी की गिलास पिला दो, आपके अमल का जो सो मिजाज बदल जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक सहाबी अपने ख्वाब का तस्करा करने, सहाबा की सुन्नत ये थी कि सुबह फजर की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाब सुनाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाबों की ताबीर बताते या उसके अंदर अगर कुछ पैगाम होता तो पैगाम सुनाते। चूंकि रमदान का जो सो महीना है, कई जगह पर तरावी में आप लोग आयते सजदा पढ़ चुके होंगे, वो आयते सजदे में एक दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। वो दुआ पैगाम है कि किस अकीदत पर मुझको आपको नेकी करनी है, किस अकीदत पर मुझको आपको गुनाहों से बचना है। वो साहबी ने कहा मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक दरख्त के सामने नमाज अदा कर रहा हूं, मैंने देखा कि वो दरख्त भी सजदे में चला गया और वो दरख्त सजदे में जाकर ये दुआ कर रहा था जो ख्वाब में साहबी याद कर लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब सुना रहे, अल्लाहुम्मा इक्तुब ली बिहा इंदका अजरा वदअन्नी बिहा विजरा वजअलहा ली इंदका ज़ुखरा वतक़बलहा मिन्नी कमा तक़बलतहा मिन अब्दिका दाऊद अलैहि सलाम। जब दरख्त ने दुआ पढ़ी, ये साहबी को ख्वाब में सुनाया याद हो गया, सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया और ये दरख्त के ख्वाब का जो सो दुआ का तस्किरा किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सुनी तो फौरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, कुरान मजीद की एक ऐसी आयत तिलावत किए जो आयत सजदा थी। जैसे आयत सजदा तिलावत कर अल्लाहु अकबर बोल के आप सजदे में गए और सजदे में ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। अब दरख्त के साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नत ये हो गई और इंतहाई अजीम पैगाम इसमें है कि कबायर से बचना, नेकी करने का अकीदा क्या होना है। अल्लाहुम्मा इक्तुब ली बिहा इंदका अजरा, ऐ मेरे अल्लाह मेरे लिए इस सजदे के बदले अपने पास एक अजर को लिख दे। अदीस 200 आयत सजदा क्यों नहीं होता, नफिल नमाज का सजदा क्यों नहीं होता, फर्द नमाज का सजदा क्यों नहीं होता, रुकू क्यों नहीं होता, जुबान से सुभान रब्बिल आला कहना हो, हुकूकुल्लाह हो, हुकूकुल इबाद हो, घर के बीवी के साथ अच्छा मामला, बच्चों के साथ अच्छा मामला, कोई भी हो, इस अकीदत के साथ नेकी मुझकर आपको करनी है, इसका अजर मिलना अल्लाह के पास। आपको अजर की उम्मीद ही नहीं है, खाली जो फोटो की उम्मीद है, फोटो खिंचा लिए, लोगों को लाइक आ गया, शेयर आ गया, कमेंट आ गया, वाह वाह हो गए, बस दिला निकल गए, यूं निकल गए, फूक गए, उसके बाद आप समझ गए वाह, तो फिर समझिए आपको अजर की उम्मीद नहीं है, तो अमल ही बेकार है। इस अकीदत के साथ मेरा और आपका अजर कायम रहना, छोटा क्यों ना हो, अल्लाह का हक हो या बंदों का हक हो कि अल्लाह ताला इसका अजर मुझको देगा, या रब्बी इसको महफूज करना। फिर कहते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदअन्नी बिहा विजरा, और इस अमल के बदले या रब्बी, इस नेकी के बदले या रब्बी मेरे गुनाहों की तो मगफिरत कर दे। तो हदीस 200 दूसरी अकीदत नेकी करते वक्त यह होना है, एक तो ये कि अजर मिलेगा, दूसरा है कि नेकी के बदले अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर देने वाला है, और फिर यह कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते वजअलहा ली इंदका ज़ुखरा, ये जो नेकी में क्या हुई या रब्बी, इसके बदले गुनाहों को मिटा दे और ये नेकी को तेरे करीब जखीरा बना दे, ताकि आखिरत में जब मैं और आप पहुंचेंगे। हदीस 200, ये जो नेकियां रमजान के महीने में, रमजान से पहले और रमजान के बाद करने की इंशाल्लाह हम अल्लाह की तौफीक से तैयारी करेंगे, ये सब चीज जखीरा बनना हमारे लिए, दूसरों के लिए नहीं। क्यों दूसरों के लिए नहीं, इंसान अपने लिए तो कोशिश करके जखीरा बना लेता, नेकियां तरावी सदका जकात खैरात तमाम चीजों को जरिए आप बना ले रहे, इतिकाफ करके बना ले रहे, लेकिन ये जो नेकियां हैं, हो सकता कयामत के दिन बहन को दे देना पड़ेगा, हो सकता कयामत के दिन सगे भाई को दे देना पड़ेगा, हो सकता कयामत के दिन माँ बाप को दे देना पड़ेगा, हो सकता कयामत के दिन जो जो बीवी को दे देना पड़ेगा, हो सकता कयामत के दिन बेटा बेटी को दे देना पड़ेगा। इसलिए कि दुनिया में जिसका हक मारेंगे वो जो जखीरा बनाकर लेके गए थे, वहां ना दीनार काम आने वाला है ना दिरहम काम आने वाला है। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल करीब जो चीज उस दिन मगफिरत की सौदा होने वाली होगी वही सौदा उठाकर दे दिया जाएगा। तो ज़ुखरा का मतलब ये हदीस 200, ये जो नेकियां मैं और आप कर रहे हैं ये
महफूज रहना, इनको महफूज रखने के लिए हुकूकुल इबाद का भी हक अदा करना, बंदों का भी हक अदा करना, सगायर से बचना, कबायर से बचना, ये मेरे और आपके लिए बुनियादी बात होनी चाहिए। वतकब्बलहा मिन्नी कमा तकब्बलतहा मिन अब्दी का दाऊद, और या रब्बी कबूलियत अता कर दे। चौथा अकीदा ये होना चाहिए दोस्तों कोई भी नेकी करते वक्त में कि अल्लाह कबूल कर ले इस नेकी को। और अमल की कबूलियत के लिए दो शरायत हैं, अव्वल शर्त ये है इखलास लिल्लाह ताला, खालिस अमल अल्लाह के लिए हो, तौहीद पर हो, शिर्क से पाक हो, अल्लाह की रिदा के लिए हो, सवाब की नीयत से हो, अजर की नीयत से हो, उसको दिखाने की नीयत से हो, नीयत इंतहाई पाक हो जाए तो अमल कबूल है। लेकिन इखलास आपके पास है, सुन्नत नहीं है, तरावी में सुन्नत नहीं है, इफ्तार के वक्त में सुन्नत नहीं है, दीगर अमल में सुन्नत नहीं है, अमल मरदूद है, इखलास के साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नत होना शर्त है अमल की कबूलियत के लिए। सुन्नत आपका परफेक्ट है लेकिन इखलास अगर हमारे अंदर नहीं है तो समझिए अमल मरदूद हो गया। तो अदीस दोस्तों नेकी करने के लिए ये चार बुनियादी अकीदे होना चाहिए, गुनाहों से बचना, कबायर से बचना, सगायर से बचना, ये खुद नेकी है। वो गुनाहों से बचते वक्त मेरा और आपका अकीदा अगर ये चार बुनियादी बातों पर है तो आगे दोस्तों मामलात पढ़ने में समझने में इंशाल्लाह मेरे और आपके लिए आसानी होगी। दूसरा बाब मारिफतुल कबाइर, कबीरा गुनाहों की पहचान, कैसे उलमाए कराम अहले इल्म ने कबीरा गुनाहों की पहचान कुरान और सुन्नत से करवाई। पहला मसला, जिस गुनाह के बारे में हलाकत या बर्बादी के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो कबीरा गुनाह है। यानी गुनाह का जिक्र आ गया कुरान में, गुनाह का जिक्र आ गया हदीस में, लेकिन अगर करने वाला तबाह हो जाएगा, करने वाला बर्बाद हो जाएगा, करने वाले पे लानत का जिक्र आ गया, तो ये जहां वईद और वार्निंग अटैच हो जाती है उस गुनाह के साथ, ऐसे गुनाह को उलमाए कराम ने कबीरा गुनाहों की कैटेगरी में ली है। जैसे कुरान मजीद की आयत है हुमजा, वो आदमी जो जबान से दूसरों की गीबत करता। अल्लामा शेख हुसैन रहमतुल्लाह ने कहा इस आयत की तफसीर में लिमजा का मतलब ही है, खाली इशारे में बता दे रहे हैं, आया देखो कालाम, आया देखो गिड्डाम, आया देखो इन्हें, खाली इशारे में जो काम कर देते हैं, लिमजा वैल है, अफसोस है। वैल के माने बाज़ उलमा किराम ने किए जहन्नम की वो छिछली जगह जिससे सारी जहन्नम पना मांगती उसके अजाब से, ऐसी जगह को भी वैल कहा गया, अफसोस का भी मायना कहा गया, लानत का भी मायना कहा गया। ऐसे तमाम मायने जहां जहां पर कुरान के कुरान में जिक्र आ गए, गुनाह के जिक्र के साथ साथ हदीस में आ गए, गुनाह के जिक्र के साथ साथ, ये तमाम गुनाहों को कबीरा गुनाह कहा गया। अभी खाली इंट्रोडक्शन चल रहा, एक एक करके तकरीबन 100 से जायद कबीरा गुनाह को इसमें पेश किया गया है। कई गुनाह तो ऐसे हैं, क्योंकि मैं पिताब कई मरतबा हमारा पढ़ने की कोशिश किया हूं, ये आदतन कर ले रहे हैं अपन, मगर कबीरा का दर्जा है वो इल्म होना जरूरी है ताकि इज्तनाब करने में हमारे लिए आसानी हो। दूसरा मसला बताया, जिस गुनाह के बारे में जहन्नम की वईद आई है वो कबीरा गुनाह है, यानी ये गुनाह करोगे तो जहन्नम मिलेगी तुम्हें, वो भी कबीरा गुनाह में से। अन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, जिसने हमें धोखा दिया वो हम में से नहीं, फरेब और धोखा आग में है। खाली धोखा देने वाला आग में जाएगा, मतलब धोखा देना अल्लाह के लिए कबीरा गुनाह है। अब कौन कौन कहां कहां कैसा नहीं कैसा धोखा दे रही, 10 की चीज बता के 5 की बेच रहे हैं, ये घर बता के वो घर बेच रहे हैं, ये जमीन बता के वो पेपर बता के ये पेपर, एक एक पेपर चार चार लोगों को जो सो रोल ओवर होते जा रहा है, जैसा रिचार्ज होते जा पैक खत्म हो रहा बेचते जा रहे, वैसी जो सो एक एक घर एक एक जमीन चार चार लोगों को बेचते चले जा रहे। ये जो धोखे के सामान दिख रहे, फोटो देखे तो रिश्ते को एक सामने आए तो एक, इधर व्हाइट कर दिए इधर ब्लैक कर दिए, ब्लैक एंड व्हाइट का धोखा हो रहा, मामलात में धोखा हो रहा, दुकानदारी में धोखा हो रहा, रिश्तेदारी में धोखा हो रहा, बड़ी बड़ी छोड़ने में तो ऐसा हो रहा है नहीं हैसियत वैसी, रिश्तों से पहले सब बातें बता लेते निकल जाते, फला है भाई फला है भाई ये है भाई, मैटरनल अंकल का नाम पेटरनल अंकल का नाम इतना बड़ा चढ़ा के इतने पूरे लिख देते, आपके घर को आए तो मालूम होता वैसे। लिहाजा दीन के नाम पे भी धोखा हो रहा, रिश्ते आप देखिए अखबारों में आते हैं, रिलीजियस क्या है हाथियां हैं, रिलीजियस क्या है दरगाह पे जैसो मांग रहे हैं, ये धोखा है। लिहाजा दीन के नाम पे धोखा मत दीजिए, रंग के नाम पे धोखा मत दीजिए, कारोबार के धोखा मत दीजिए, किसी भी अम्र में धोखा दे रहे कबीरा गुनाहों में इसके लिए खालिस तौबा है और ये धोखा जहन्नम ले जाने वाला है। अभी इंट्रोडक्शन ही चल रहा, धोखे का जब बाब आएगा धोखे के हदीस और दीगर चीजें वहां पर पढ़ेंगे। तीसरा जो कबीरा गुनाह की पहचान उलमा इकराम ने कही है, जिस गुनाह के बारे में लानत के अल्फाज आए हो वो कबीरा गुनाह है। अन अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, लानत की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्वत लेने वाले पर, रिश्वत देने वाले पर, और एक और मुकाम पर आया है उस औरत पर अल्लाह की लानत होती है जो अपने आंखों के ऊपर के बाल बनाती है। मामूली बात है, ब्यूटी
पार्लर में चले गए, उन्होंने बोल दिया आप अच्छे नहीं देख रहे, ऐसा नहीं करे तो कैसा बना दीजिए, इंतहाई कबीरा गुनाह है। आदतन हो रहे गुना, लेकिन अल्लाह के करीब कबीरा की कैटेगरी क्यों? गुनाह के साथ लानत का जिक्र आ गया। जब लानत का जिक्र आ गया तो अजाब भी शदीद है उसके लिए, मामूली की बात नहीं। अल्लाह अज़्ज़वजल के कौल को नजरअंदाज कर देना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नजरअंदाज कर देना, लाइट नहीं ले सकते। इसलिए कि अगर दीन की बात को लाइट लेने की आदत है, कल इंशाल्लाह पढ़ेंगे शायद आप, वो लाइट लेना भी कबीरा गुनाह के अंदर आ गया। तो हदीस दोस्तों मकसद ये है कि गुनाहों से दोस्तों बचना। छठी बात उलमा इकराम ने बयान की, जिस गुनाह के बारे में अल्लाह ताला की नाराजगी का इजहार हो, मसलन अल्लाह ताला फलां को पाक नहीं करेगा, या अल्लाह ताला फलां पर नजरे रहमत नहीं फरमाएगा, या अल्लाह ताला फलां से कलाम नहीं करेगा, ऐसे गुनाह भी कबीरा गुनाह है। जैसे अल्लाह ताला कयामत के दिन उन लोगों से ना कलाम करेगा नजरे रहमत करेगा जो दयूस होगा, जो अपनी औरतों को बेहय के कामों से नहीं रोकेगा, तो ये भी कबीरा गुनाह के अंदर शुमार होती है बात। यानी औरत को आजाद छोड़ देना, खाली गुलामी में आ जाना, आप बुरखा छोड़ के खाली शाल ओढ़ते तो शाल लो, लो आप एयरपोर्ट जाते हो चमकी का पहनते बुरखा तो चमकी का पहन लो, आपको थोड़ी खुशबू लगाना दिल बोल रहा तो थोड़ी खुशबू लगा लो, खाली आंख खोल के देखते आप डर के जो सो हर चीज जो सो इजाजत दे दे रहे जो सो नहीं होता। अदी दोस्तों औरतों पर जो कंट्रोल शरई मामले में रखना है वो तो आपका हक है, ताकि अल्लाह के करीब जो सो जवाब देना है। ये तमाम चीजें कबीरा गुनाहों में है, जो एक-एक करके आएंगे। से इंट्रोडक्शन चल रहा, सातवां तरीका जिस गुनाह के बारे में ये जिक्र आया है वो हम में से नहीं, मतलब ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हकीकी मायने में उम्मती है, जो मोहब्बत करने वाला है, दीन की मोहब्बत है, उन्हें ऐसा कर ही नहीं सकता, वो हम में से हो ही नहीं सकता। मतलब ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बेताल्लुकी कर ली ऐसे अमल करने वालों से, बताया जा रहा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होते हुए तू सोच भी कैसा था ये अमल करने का। तो ऐसे बात आमाल भी जो सो कबीरा गुनाह के अंदर आते हैं। अनबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم जिसने औरत को उसके शौहर के खिलाफ या नौकर को उसके मालिक के खिलाफ भड़काया वो हम में से नहीं। और हम में से छे जो औरत को शौहर के खिलाफ भड़का दे के रिश्ते छह महीने में तोड़ा दे रहे हैं, साल भर में तोड़ा दे रहे हैं, दो महीने में तोड़ा दे रहे हैं, दो साल में तोड़ा दे रहे हैं, खास तौर पे सासों का मामला बहुओं के साथ, बहुओं का मामला सासों के साथ, अम्मा आते बेटे को लगा रही, बेटा आते जो सो बीवी अम्मा के बारे में लगा रही, अम्मा की बात जो सो बेटा सुन रहा, बीवी की बात बेटा सुन रहा, अम्मा बेटे में झगड़ा हो जा रहा, नहीं तो बीवी बेटी में झगड़ा हो जा रही, इन्हें बोल रही इन्हू अम्मा के छोगे, इन्हू बोल रहे सो इन्हें बीवी के छोगे, लिहाजा होना ही नहीं घर में कंथा, तू भी अलग हो जा, तू भी अलग, तलाक, खुला, झगड़े, उनो, पंचायता, पुलिस केस, कबीरा गुनाह है। खाली आग लगा देना, क्या करी भाई बच्ची? तर्रा में बोली पानी पिलाऊं, बोले तो देखो थस्से मस ने भी क्या जिम्मेदारी है, सास को जो तो पानी पिलाना, बड़े दमाना, ये करना, ये जिम्मेदारी इंसानी तकादे पे है। एक इंसान गैर भी अगर रोड पे मंग ले रहा तो आपको पानी पिलाना है, तो सास है फिर। तो अदी दोस्तों ये जो अपने पास सिस्टम बना लिया करना ही करना, ये नहीं करे तो ऐसा, ये फला करे तो ऐसा, इस्लाम को आज अपने ऊपर एक ताज मत बना लीजिए या बोझ मत डाल लीजिए कि ऐसा ऐसा इस्लाम करे हमारे करीब तो ऐसा इस्लाम होगा। जो इस्लाम है वो करो, जो इस्लाम नहीं है वो मत करिए। लिहाजा बहुओं के ऊपर गैर जरूरी का बोझ डाल दे रहे हैं जिसकी शरीयत इजाजत नहीं दी, ये भी गुनाह के अंदर आता। लिहाजा बहु इंसानी तकादा भी अगर अपनी सास ससुर का और घर वालों का पूरा नहीं कर सक रही तो फिर गैर इंसानी जो अमल उसका कहा जाएगा, और उसकी नफरत, उसका बग़्ज़, उसकी हसद रिश्तों को तोड़ने के लिए दोस्तों आगे बढ़ सकती। लिहाजा हदीस दोस्तों ये मामला खिलाफ उकसा देना किसी को, शौहर को बीवी के खिलाफ, बीवी को शौहर के खिलाफ, कई बातें आगे भी आएंगी इंशाल्लाह, ताकि माशरे के अंदर क्या हो रहा है जायजा लेके हम इस्लाह करने की कोशिश करें। ऐसे भी गुनाह कबायर हैं। आठवां, जिस गुनाह के लिए शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई, मसलन फला गुनाह दीन की जड़ काट देता है, ऐसे गुनाह भी कबीरा गुनाहों में से है। जैसे नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा, पहली कौमों की बीमारी तुम्हारे अंदर भी आ गई है, यानी बग़्ज़ और हसद, हालांकि ये तो मुंडने वाली है, मतलब क्या है, तुम्हारे दीन को मुंडा देने वाले अमल है। हसद अगर इंसान के अंदर आ गई, बग़्ज़ अगर इंसान के अंदर आ गया, अपने सगे भाई के बारे में, अपनी सगी बहन के बारे में, रिश्ता देखने आए बड़ी बहन के वास्ते, पसंद छोटी बहन को आ गए, बड़ी बहन के अंदर ऐसी हसद आ गई, ऐसी हसद आ गई कि ऐसी चीज रूह से वजूद में आती कि जिससे दोस्तों रिश्ते बर्बाद हो जाते। तो इंसान को चाहिए बारक अल्लाह कहना, माशा अल्लाह कहना, अल्लाह की इज्न से हुआ, अल्लाह की मर्जी से हुआ। हसद और बस दीन की जड़ को काट देता। बाखिज क्या रह गया, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की अच्छाई बर्दाश्त नहीं कर सक रहा, उनका इनकार आ गई तो कैसा आ गई, कि कहां से आ गई, कि
क्या तो भी कर लिए, एक साल पहले तक ऐसे थे ना, ना किराए के घर में, आपको कई को बावा कह के वहां से, अब किराए में थे होंगे, जमीन के अंदर बिल में रहते थे होंगे, अब जो है वो अल्लाह ताला दिया उस पे, माशाल्लाह बोलो, ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बोलिए, हसद आ गई दिल में बस को काट देता। और ये हसद बग्ज ऐसी चीज है, जन्नती भी अगर आप हैं जन्नत में एंट्री नहीं है, ऐसा आदमी जो बगैर जहन्नम में जाए के जन्नत के लिए नामे अमाल मिल गया उस वक्त तक एंट्री नहीं है, कंतरा इलाका पार करने के बाद एक मुकाम पे तमाम जन्नतियों को रुका लिया जाएगा, और जन्नत में दाखिले से पहले दिल में जो हसद और बग्ज है पूरा निकाल के फेंक के जब जन्नतों में दाखिल किया जाएगा। इसलिए दुनिया में बोलते जो घर जन्नत बनना या जो खानदान जन्नत बनना, या साफ हो गया तो बस, क्योंकि वो साफ वादी जन्नत में एंट्री है, या अगर आप खुशगवार माहौल चाह रहे हैं या साफ रख लीजिए, कोई करोड़पति बनता की उन्हें चपरासी की नौकरी करता की, आप हर एक के लिए खैर और आफियत की दुआ कीजिए। नवा मसला, जिस गुनाह के लिए फला जन्नत में दाखिल नहीं होगा जैसे अल्फाज आए हैं हदीस में, ऐसे गुनाहों को भी कबीरा गुनाह कहा गया। जुबैर इब्न मुतईम रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال قاطع رحم रिश्ते तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। गैर जरूरी के बीवी से भी रिश्ता तोड़ लेना, बीवी के वास्ते वालिद से रिश्ता तोड़ लेना, बीवी के वास्ते मां से रिश्ता तोड़ लेना, जायदाद एक गज एक फीट 100 गज 150 गज 1000 गज के वास्ते भाई से रिश्ता तोड़ लेना, गई गई जगह, लेकिन रिश्ते को कायम रखिए, सामने वाला कैसा भी होगा ये रिश्ते तोड़ लेना। अब तोड़ने वाले किधर रहते हैं आमतौर पे, जिसकी गलती रहती है मुझे बोलते आज से तेरा मुंह नहीं देखूंगा, मुंह देखे तो हिसाब पूछता उन्हें, लिहाजा मुंह रखो, देखो रिश्ता ही तोड़ लो, रिश्ता तोड़ लिए तो फिर ये हम में से नहीं है, ये कबीरा गुनाह में से। तो अदीज दोस्तों, ये 9 उसूल उलमाए किराम ने बयान किए हैं कबीरा गुनाह की पहचान के, जो कुरान और सुन्नत में है। अब यहां से इंशाल्लाह हम 6 कैटेगरी में कबीरा गुनाह को देखेंगे। कबीरा मतलब दोस्तों मिक्स नहीं आते। सबसे पहली अल कबाइरु लती तअल्लकु बिल अकाइद, अकीदे के बाब में वो गुनाह जो मुसलमान आदतन या अकीदतन कर ले रहा, जिसके करने से इस्लाम से खारिज हो जाता, ऐसे गुनाह पे जिकर करेंगे जो तकरीबन 19 गुनाह उलमाए किराम ने बयान किए। दूसरा अल कबाइरु लती तअल्लकु बिल इबादात, इबादत में, नमाज में, रोजे में, सदका में, जकात में, तमाम ऐसी इबादतों में जो माली हो, जिस्मानी हो, इबादत मैजा हो, इबादत गैर मैजा हो, इन इबादतों में वो गुना जो आदतन अकीदतन किए जाते हैं वो अल्लाह के करीब जो कबीरा है, इन इबादतों की कैटेगरी को देखा जाएगा। तीसरा अल कबाइरु लती तअल्लकु बिल मुआमिलात, मामलात में, ट्रांजेक्शन में, कर्जा देने में, कर्जा लेने में, लेन देन में, तिजारतों में, गुफ्तगु में, महफिलों में, मजलिसों में, ये मामलातदारी में जो गुनाह हो रही इसमें जो आदतन हो गए, इसमें अल्लाह के करीब जो गुना है जिसके लिए शदीद अजाब है, वो गुना का जिक्र देखेंगे। चौथा अल कबाइरु लती तअल्लकु बिल अखलाक, अल्लाह अकबर, आप देखेंगे अखलाक की कैटेगरी में हम जमीन, अच्छे अखलाक क्या है, यूं खाली झुकके मिलना, मेहमान आए तो कश्ती में पानी ला देना, गिलास जो सो ढाप के वहीं ठहरना, चाय पिला देना, खाली अखलाक ये छे। 47 आमाल ऐसे उलमा कराम लाए हैं जो अखलाक के बाबरे में कबीरा है। इंसान का कौल, इंसान का अमल, दोनों चीजों को छांट के उलमा कराम हदीस से जो लेकर आए, 47 गुना लेकर जमा करके ले आए जो इंसान के अखलाक में ऐसे हैं जो अल्लाह के करीब बहुत कबीरा है, जिसके ऊपर शदीद अज़ाब है, जिसमें कई गुना जुबान के हैं, कई अमाल हरकत के हैं, अमाल अपने एक्शन के हैं, ये सब जो है सो कबीरा गुना के अंदर आते हैं। पांचवा अल कबाइरु लती तअल्लकु बिल मुआशिरा, माशरे में, सोसाइटी में, आपसे कोई एक आदमी को जो तकलीफ हो रही, आपसे एक माशरे में जो तकलीफ हो रही, आपसे पूरे माहौल में जो सो बुरा असर हो रहा, आपकी हरकत की वजह से पूरी बस्ती में जो असर हो रहा, ऐसे कबीरा गुना जो माशरे के अंदर है, इस पर भी इंशाल्लाह जिक्र किया जाएगा। और लास्ट कैटेगरी जो है अल कबाइरु लती तअल्लकु बिज़ीना, ऑर्नामेंटेशन, खूबसूरती, कपड़े, जूते, चप्पल, दीवान खाने, सजने सवरने, खूबसूरत दिखने में ऐसी आदत औरतों की और ऐसी आदत मर्दों की जो अल्लाह के करीब शदीद अजाब के मुस्तहिक हैं, वो कबीरा गुना की कैटेगरी इंशाल्लाह आने वाले इंशाल्लाह हम 10 दिनों में इंशाल्लाह पढ़ने की कोशिश यहां पर करेंगे। अब बुनियादी मकसद ये है कि जो वईदें, जो वार्निंगें, जो अजाब का जिक्र जो कुरान और सुन्नत में अब हम पढ़ने वाले इंशाल्लाह कल से, क्या वजह से आया है, इसकी वजह क्या है, इसकी वजह यह कि इंसान, लअल्लकुम तत्तकून, तकवा हासिल करना,
तकवा हासिल करना क्या है? बुराई से इज्तनाब करना, नेकियों की तरफ आगे बढ़ना। इसका मकसद ये है, इंसान को एहसास हो जाना कि जो तो काम तुम आदतन कर रहे, जिसको मामूली समझ के कर रहे, अल्लाह के कानून में, अल्लाह के निजाम में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के जरिए तुम्हारी रूह को पाक करने, तुम्हारे आमाल को पाक रखने, तुम्हें कब्र के अजाब से बचाने, तुम्हें जहन्नम के अजाब से बचाने, ये एहसास दिलाना मकसद है कि क्यों एक मुसलमान जैसी इस्लाम की नेमत लेते हुए इतने बड़े गुनाह करके अजाब का मुस्तहिक बन जा रहा। इसलिए कि हर मुसलमान जन्नत में तो जाने वाला है, आखिरकार जाने वाला है, लेकिन हर मुसलमान राज जन्नत में जाने वाला नहीं है। बाज मुसलमान ऐसे हैं जो राज जन्नत में जाएंगे रहमत इलाही से, और बाज मुसलमान ऐसे हैं जो कबीरा गुनाह दुनिया में किए हैं, चाहे वो इबादत में हो, अखलाकियात में हो, मामलात में हो, माशरे में हो, जीनत में हो, उसका अजाब जहन्नम में चखने के बाद सिफारिश के जरिए निकाला जाएगा, या तो अंबिया की, या तो फरिश्तों की, या तो कुरान की, या तो रोजे की, या तो सूरह बकरा की, या तो सूरह मुल्क की, या जो सो अपने अहले ईमान लोगों की, या फिर अल्लाह अज़्ज़ावेल खुद सिफारिश करेगा, तब जाके जन्नत के अंदर जाने वाले ऐसे लोग जिनके ऊपर पानी डाला जाएगा, जन्नतों का कोयले के जैसे राख हो जाएंगे, जलकर निकाला जाएगा। यह एहसास दिलाने के लिए, दूसरा यह एहसास दिलाने के लिए कि अल्लाह की रिदा की तड़प में तुम्हारे आमाल होना चाहिए, गुनाहों से इज्तनाब अल्लाह की रिदा की खातिर होना चाहिए। तीसरा यह अहम मसला, इस एहसास दिलाने के लिए यह इज्तनाब करना इसलिए जरूरी है ताकि तुम अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो जाओ। इसलिए कि जिंदगी में अगर एक बार कबीरा गुनाह हो गया, फिर आदतन फिर कुछ आप कर लिए, फिर ये सोच रहे कि अब अपने से नहीं होता, ये एक आध रमजान से क्या होने वाला, अपन बहुत आगे बढ़ गए। आप कितने भी आगे बढ़ जाइए, अल्लाह अज़्ज़ वजल की रहमत उसके गज़ब पर गालिब है, ये अल्लाह अज़्ज़ वजल ने तकदीर में बात लिख दी है। अदीज दोस्तों, ऐसे ही कबीरा गुनाह करने वाला एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक गुज़िश्ता कौमों में एक आदमी ऐसा गुजरा जिसको कबीरा गुनाह करने की आदत थी, कत्ल करने की आदत थी, और कत्ल कबीरा गुनाहों के अंदर है, माशरे के अंदर ये कबीरा गुनाह आता है, कत्ल करता चला गया, हत्ता के उसके जो कत्ल की काउंटिंग हो गई 99 हो गई, रियादुस सालिन की हदीस है 99 मर्डर्स कर चुका। अब 99 मर्डर करने के बाद अल्लाह का दिया हुआ जो इख्तियार है, जो नफ्स उसके पास थी, लोगों से पूछने लगा मुझे कोई अहले इल्म के पास भेज दो ताकि मैं जाकर अपनी अर्जी उसके सामने रख दूं कि 99 कत्ल करने के बाद क्या अभी भी मगफिरत मुमकिन है। उसे लोग एक आदमी का पता देते हैं जो अहले इल्म में से था, वो आदमी के पास जाकर पूछता है कि देखो मैंने 99 कत्ल कर दी है, इंतहाई कबीरा गुनाह है, मैं रास्ता बदल कर राह रास की तरफ जाना चाहता हूं, जरा तुम मुझे ये बता दो अपने इल्म की बिना पर क्या मेरी मगफिरत मुमकिन है। तो ये एक इल्म वाला आदमी कहता है तेरी मगफिरत मुमकिन नहीं है, तू हद से तजावुज कर दिया। पहले तो अपन फतवे वो बातों में देना नहीं जिसका इल्मिश नहीं है, कि अल्लाह अज़्ज़ुल कुरान में इरशाद फरमा रहे हैं ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, अनफुसीम असरफू, जितना इसराफ कर दिया गुनाह में कर दिया होगा, लेकिन अल्लाह की रहमत से मायूस होना पलट किया, उम्मीद लगा किया, बख्शीश की उम्मीद लगा किया, रहमत की उम्मीद लगा किया, मगफिरत की उम्मीद लगा किया, जन्नत की उम्मीद लगा किया, बख्शीश की उम्मीद लगा किया, मायूस मत हो। उन्हें बोलता जब 99 कर लिया और मगफिरत होने वाली नहीं है तो आप 100 हैं, 100 का भी कतल कर देता उन्हें। फिर उसके बाद किसी से पूछता और कोई अच्छा अहले इल्म आदमी है तो बताओ, तो लोग उसको एक अहले इल्म में से आलिम का जो सो पता देते हैं। 100 कत्ल करके इस इरादे के साथ एक अहले इल्म आलिम के पास पहुंचता है कि भाई 100 कर चुका हूं, अभी पूछ के आया, उन्होंने बोले नहीं होती, बोले उनका भी कत्ल कर दिया, लिहाजा आपसे पूछ रहा हूं कि आपके इल्म की बिना पर क्या अल्लाह अज़्ज़ वजल मेरी मगफिरत करेगा। तो उन्होंने क्या कहा, यकीनन तेरी मगफिरत होगी, क्योंकि तू रुजू करने आया कबायर के बाद, 100 कत्ल, एक दो नहीं, इंतहाई कबीरा गुनाह मुमकिन है। बोले मैं क्या करूं उसके लिए, सबसे पहला काम हदीस दोस्तों, उस हदीस में उस आदमी कहता है हिजरत कर। हिजरत का मतलब यह है कि बुरे माशरे को छोड़ के अच्छे माशरे में चले जा। शैतानों के साथ रह रहा तो शैतान दोस्तों की महफिल छोड़ के अच्छे दोस्तों में जैसे चले जा, अहले इल्म की मजलिसों में चले जा, शैतानियत करने वाले, सताने वाले, उकसाने वाले लोगों के पास से छोड़ दे। आज माशरा युग अधीज दोस्तों, अपने बच्चों की तरबियत में सबसे बड़ा रोल है, बच्चा छोटा क्यों नहीं है आपका,
छह साल का होगा, आठ साल का होगा, घर के बाहर जाके बस्ती के दोस्तों के साथ खेल रहा, मालूम करिए कि कैसे बच्चों में उठा बैठ रहा। छह सात साल आठ साल के बच्चों का भी भरोसा नहीं है कैसे कैसे मामलात के अंदर आ जाए, ड्रग्स अफीम गांजा कैसा कैसा नहीं आ जा रहा, चरस मारना, सिगरेट मारना, फोनों में गंदे चीजें देखना, छोटे बच्चों को इस बात की जो तमीज आ गई, इसलिए कि बातिल ऐसा फैलाया और हम काबू में नहीं कर सके अपने बच्चों को, बातिल उधर जीत के लेके चला जा रहा। लिहाजा छोटे बच्चों का भी अगर माशरा है, देखना आपका बच्चा किन लोगों के साथ उठ रहा बैठ रहा खेल रहा, स्कूल में बेंच में किसके बाद उग बैठ रहा, ऐसे बच्चों का भी एहसास करना जरूरी है। क्लासरूम के अंदर कैसे कैसे बच्चे हैं इस बात का भी एहसास करना जरूरी है। इसीलिए कि हम स्कूल चलाते छह सात आठ साल के बच्चों के वाकया सुने तो ताज्जुब हो जाना कि यह मामला है बच्चों के अंदर। तो माहौल जरूरी है, हिजरत करवा देना, माशरा बुरे लोगों का छोड़ के अच्छे लोगों की तरफ आ जाना। तो वो कहता है छोड़ दे उधर चला जा। हिजरत में ये भी दो बात है, उलमा इकराम ने कहा कि बुराई को छोड़कर नेकी की तरफ चला जाना ये भी हिजरत है, बुरे माहौल बुरे माशरे बुरे लोगों की सोहबत को छोड़ के नेक लोगों की तरफ जाना ये भी हिजरत है। वो कहता है उस बस्ती में चले जा, नेक लोग वहां रहते हैं, यहां पर तेरा जीना मुश्किल कर देंगे लोग, तुझे उकसाते रहेंगे, तू गुनाह की तरफ जाता रहेगा। हिजरत करने का इरादा किया, सौ कत्ल करने के बाद कबीरा गुनाह की काउंटिंग देखी उसकी कितनी है, निकलता है हिजरत के लिए। जब रास्ता पार करके चला आधा रास्ते में मलिकुल मौत इंतजार कर रहे हैं, मौत का फरिश्ता, आधा रास्ता पार किया मौत का फरिश्ता रू ले लिया। जैसे मौत का फरिश्ता रू लिया, नेक लोगों की रूह खुशबूदार कफन में ले जाने वाले फरिश्ते भी आ गए, बदबूदार टाट में लपट के ले जाने वाले गुनेगार की लू वो फरिश्ता भी आ गया। ये नेकी वाला फरिश्ता कहता है ये नेकी की तरफ चला मैं रू ले जाऊंगा, और ये फरिश्ता कहता है इसने एक भी नेकी नहीं की, सौ के सौ इसके खाते में कत्ल है, लिहाजा मैं इसको जो सो लेकर जाऊंगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से मामला हो रहा था, एक फरिश्ता इंसानी शक्ल में उन दोनों के पास भेज दिया जाता है, वो इंसानी शक्ल में आया हुआ फरिश्ता दोनों फरिश्तों से कहता है इस मसले को अगर हल करना है तो ये करो, जिस इलाके को छोड़कर आया है जिस इलाके की तरफ जा रहा है जमीन का मेजरमेंट कर लो, जिधर का फासला कम है जिधर ज्यादा चला गया उस फरिश्ते को लेकर जाएगा, जमीन का माप लिया गया जिस तरीके से लेना था, अल्लाह ताला ने जो इल्म दिया था जब माप लिया गया। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा वो बंदा जो हिजरत करके सौ खतल करके कबीरा गुनाह करके अल्लाह के दिन की तरफ अल्लाह की तरफ रुजू करने के लिए इखलास की तरफ मगफिरत के लिए बख्शिश के लिए जन्नत के लिए अपने रब की रिदा के लिए अपने रब की मोहब्बत के लिए आगे बढ़ा तो जिस बस्ती की तरफ जा रहा था आधा रास्ता तय हुआ, आधा रास्ता तय होने के बाद बस एक हाथ था कि नेक औकारों की बस्ती की तरफ आगे था, अल्लाह का हुक्म हुआ ये फरिश्ता जो खुशबूदार टाट लेकर आया है वो इस बंदे की रूह को लेकर आगे बढ़ेगा और अल्लाह इसके सौ कतल के गुनाहों की मगफिरत फरमा दिया। अदीज दोस्तों अल कबाइर ये कबीरा गुनाह इस दर्जे के भी करते हुए अगर कोई आदमी अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ल रुजू करना चाहता है उसके लिए मगफिरत है, उसके लिए बख्शिश है, उसके लिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ल की तरफ से जो रहमत ही रहमत है। तो लिहाजा मुझको और आपको कोशिश करनी चाहिए कि इस अम्र में मैं और आप जो सो आगे बढ़ें। पांचवा चैप्टर मजीद मैं समझता हूँ एक 10 या 15 मिनट की क्लास है ताकि जो तैयारी करके आए वो बात हो जाए। कबायर गुनाह का कफारा, अब कबीरा गुनाह हो गया कफारा क्या है? अव्वल पहला कफारे का तरीका तो यह है खालिस तौबा सच्ची तौबा। जब भी जिंदगी में याद आता लैलतुल कद्र रमजान सजदों में रुकू में अपनी मादरी जबान उर्दू में दुआ करिए आप या रब्बी वो रात के अंधेरे में गुनाह हुआ था बख्श दे, दिन के उजाले में वो गुनाह हुआ था बख्श दे। अल्लाह से मगफिरत की उम्मीद लगाए रखना, अल्लाह से बख्शिश मांगते रहना जब याद आ जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के दरबार में इंसानियत का हिसाब व किताब शुरू करने के लिए लोग अर्जी करेंगे, सारी इंसानियत जमा है अर्श आखिरत में। आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे तो कहेंगे नफसी नफसी मेरी नफ्स की पढ़ी हुई आज। अल्लाह ताला आज से ज्यादा गजबनाक कभी नहीं था न आज से ज्यादा कभी अल्लाह गजबनाक होने वाला है। मैंने रब की वो जो नाफरमानी की थी जन्नत में जब अल्लाह ने कहा था उस दरत के पास नहीं जाना नफसी नफसी अगर रब मेरा आज
उस अमर में सवाल कर दे, मैं तो जवाब देने से कासिर हूं, लिहाजा दूसरे नबी के पास जाओ। अदीज दोस्तों वहां तक याद रखना। अब आपके गुना आपको याद है, मेरे गुना मेरे को याद है, अल्लाह से दुआ करते रहना जब भी आता था सुजूद, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा, बंदा जब सजदे की हालत में होता है अल्लाह से बहुत करीब होता है, लिहाजा सजदे में खूब दुआएं किया करो। सजदा जगह है दुआएं करने की। सजदे में जा रहे हैं दुकान का हिसाब हो रहा, सजदे में जा रहे हैं व्हाट्सअप अब किसका है कि, सजदे में जा रहे हैं कुकर की सीटी बज रही, फलां याद आ रहा, ये याद आ रहा, सजदे दुआओं के लिए है। और दुआ कर रहे हैं मल साहब खुबलिश नहीं हो रही, उसकी एक वजह यह हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स की दुआ कबूल नहीं करता जिसका दिल अल्लाह की याद से गाफिल है। आप पढ़ रहे हैं सुबहान रब्बिल आला, सुबहान रब्बिल आला, सुभानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिक अल्लाहुम्मा अग़फिर ली, अल्लाह ताला वो कर दीजिए ये कर दीजिए, तवज्जो नहीं है। सुबहाना रब्बिल आला, मेरा रब आला है, उसकी जात में आला है, उसकी सिफात में आला है, लैस कमिसली शय, कोई उसके मुकाबले का नहीं, तवज्जो नहीं है। सुबहान रब्बिल आला का अपने को मतलब भी नहीं मालूम अब तक, सुबहान रब्बिल अज़ीम का मतलब ही नहीं मालूम, सना का मतलब ही नहीं मालूम, अल्लाहु अकबर का मतलब नहीं मालूम, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी का मतलब नहीं मालूम, ज़ुल्मन कसीरों का मतलब नहीं मालूम, वला यग़फिरु ज़ुनूबा का मतलब नहीं मालूम, इल्ला अंता का मतलब नहीं मालूम, फ़ग़फिरली का मतलब नहीं मालूम, इन्नका अंतल ग़फूरु रहीम का मतलब नहीं मालूम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह का मतलब नहीं मालूम, मगर नमाज चल रही है। पढ़ते पढ़ते उम्र निकल गई, बाल सफेद हो रहे, गट्ठे आ गए, मगर इसीलिए हदीस दोस्तों पढ़ना जरूरी है, उलमा का सीखना जरूरी है, समझना जरूरी है। अजाब शेख माद उमरी हफीदुल्लाह ने कहा है दर्ज देते हुए कि इंसान को एक तो अमल नहीं करने पे होगा, दूसरा अजाब इल्म नहीं हासिल करने पे होगा। खाली तीन बंदरों के जैसा, मैं देखा नहीं, मैं सुना नहीं, मैं बोला नहीं, चल रही जिंदगी ऐसा चलते रहे तो इल्म हासिल नहीं करेंगे तो फिर तीन बंदरों का हिसाब है। और कहा पुराने मजीद में अल्लाह ने उस गधे की मिसाल है जिसकी पीठ पे किताबें डाल दी गई, ना खोल सकता, नहीं पढ़ सकता, नहीं समझ सकता, नहीं, वो गधों का आलम अपना तो नहीं हो गया, कहीं कहीं वो गधों के जैसे तो नहीं हो गए। मदारिस है, मसाजिद है, फोन है, उलमा है, पूरे हिंदुस्तान के उलमा यहां बसे हुए हैं और उनके सामने मजलिसें नहीं है। क्या सिर्फ एक मस्जिद को जाएंगे आप दीन सीखने? अपनी अपनी बस्ती की मस्जिदों में माहौल बनाइए, माशरा बनाइए, जमीयत को जाइए, उलमा कन जाइए, पकड़ के लाइए, औरतों के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए माहौल बनाइए, तब जाके माहौल बनेगा तो इल्मी माहौल बनता, लोग दीन सीखते सिखाते, गुनाह क्या है, नेकी क्या है समझते, अखलाकियात मामलात हुकूक लिबास समझेंगे तो आगे बढ़ेंगे। तो फिर कबीरा गुनाहों के कफारों में यह है खालिस तौबा, तौबतुन नसुआ। दूसरा हिजरत करना, जगह बदल देना भी। आज हिंदुस्तान के अंदर आप देखेंगे कर्नाटक के अंदर जो मामला हुआ हिजाब नहीं पहनना, अब क्या कर सकते हैं? बच्चियों को बुरखा उतार के भेजाने वाले स्कूल को भेजा रहे हैं, हिजरत लाजिम हो गई इनके ऊपर, हिजरत लाजिम हो गई। उन्हें एक आदमी, मामूली आदमी एक, अपनी बच्ची को लेकर कर्नाटक के स्कूल में पहुंचा, 9th या 10th क्लास की, टीचर बोली नहीं अंदर अलाउड नहीं है, कानून आ गया, एग्जाम चल रहा। उन्हें बोला भाई ऐसा जाने देते, नहीं जाने देते, नहीं नहीं जाने देते, ठीक है हम घर को लेके चले आते, परवाह नहीं एग्जाम की, अल्लाह की रिदा की परवाह है कि दूसरे एग्जाम की परवाह नहीं हमको। यखन उस इल्म के जरिए अगर हम अल्लाह को पहचान रहे, अल्लाह की तखलीक को पहचान रहे, अल्लाह की जात और सिफात को पहचान रहे, मुबारक है वही। जरूरी है किसी स्कूल कॉलेज में बैठ के ही आप पढ़ना, आप अहले इल्म अपनी औलाद को तालीम दियो, जरूरी नहीं है कोई एग्जाम के जरिए उन्हें आगे बढ़ना। सर्टिफिकेट 10 किस्म से मिलता, दुनिया ऑनलाइन पढ़ के उस यूनिवर्सिटियों में निकल जा रहे हैं, लोग PhD कर रहे घरों के अंदर बैठकर, लेकिन दीन के मामले में कॉम्प्रोमाइज हरगिज नहीं हो सकता, हिजरत करना पड़ता। वो तमाम लोग जो कर्नाटका के अंदर है जिनके ऊपर फोर्स किया जा रहा, या तो दीन पर अमल करो, दीन को छोड़ दो, हिजरत करिए, ऐसे इलाकों में जाइए जहां पर आपके दीन की हिफाजत होते हुए आप देशों ये तालीम हासिल कर सकते। लोगों के घरों को तोड़ा जा रहा, बुलडोजर चलाया जा रहा, फला किया जा रहा, ये काम नहीं करना, वो काम नहीं करना, अजान नहीं देना, मस्जिद में नहीं जाना, तलाक नहीं देना, फला नहीं करना, ये नहीं करना, ये सब छोड़िए। जिन जिन स्टेट्स में हिंदुस्तान के आपके दीन पर अमल करने की आजादी है, हिजरत लाजिम है, नहीं तो जब मौत के फरिश्ते घर के दरवाजों पर पहुंचेंगे
پیٹ پہ کوڑا مارتے ہوئے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کیا اللہ کی زمین کشادہ نہیں تھی کہ ہجرت کرتے ہجرت نہ کرنے کی وجہ سے روح نکالتے ہوتے کوڑے مارتے ہوئے روح نکالی جائے گی. کبیرہ گناہوں میں سے اگر ہجرت نہیں کرتے تو آج ہندوستان کے کئی علاقوں میں لوگوں کی جان کو خطرہ ہے. گاؤں کے نام پر، گائے کے نام پر، گوشت کے نام پر، بکرے کے نام پر، دودھ کے نام پر، ساڑی کے نام پر، برقعے کے نام پر، حجاب کے نام پر، نماز کے نام پر مارا کاٹا جا رہا. تو مسلمانوں کی جماعت سن لو، نہیں رہ سکتے تم ایسے علاقے میں، سیکیور علاقے میں آؤ ہندوستان کے، دوسری بستیوں میں جاؤ، دوسرے شہروں میں جاؤ. گناہ اللہ عز و جل کے قریب، کبیرہ گناہ ہجرت کرنے کا موقع رکھتے ہجرت نہیں کرتے. وارد اللہ واسعہ، اللہ کی زمین وسیع ہے، اپارچونیٹیز پھیلے ہوئے ہیں. آپ اگر یہ سمجھ رہے بچپن سے یہ ہے، یہیں بیٹھے ہوئے تھے، فلاں کہیں کرے ہوئے تھے، کاروبار یہ چھے، ارے دین کی عبادت کا چھوڑو، اللہ مزید برکت عطا کرے گا. تم ہجرت کرو، مغفرت ہو گئی، دین کی سلامتی ہو گئی، تو عظیم بات ہے. عزیز دوستو، مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے گئے تھے، جائیداد چھوڑ کر، کاروبار چھوڑ کر، زمینیں چھوڑ کر، پیسے چھوڑ کر، کیوں گئے تھے؟ ہجرت کا بنیادی مقصد یہ تھا، اپنے جان کی حفاظت، اپنے دین کی حفاظت. ارے دین محفوظ رہے گا تو عمل کر سکیں گے. دین کو محفوظ کیے، مسجد نبی بنائے، مسجد قباء بنائے، پھر جب دہشت گرد لڑنے آئے تو پھر جنگ بدر بھی ہوئی، جنگ احد بھی ہوئی، جنگ احزاب بھی ہوئی. دہشت گردوں کو کچلنے کے لیے ہجرت ضروری ہے. حتیٰ کہ دین، وہ ہجرت کرنے کے 10 ایسے عظیم سال مدینے کے گزرے، دنیا کے اندر دین غالب ہو گیا، اور آج وہی دین کو آن سنتے سناتے ہیں مسجد عباد الرحمان میں بیٹھے ہوئے. ہجرت ضروری ہے. دوسری چیز، ہجرت صحبت کو بھی چھوڑنا ہے، ہجرت عادتوں کو بری بھی چھوڑنا ہے. دوسرا کفارہ کبیرہ گناہ کا یہ ہے، دنیا میں حد جو مقرر کی گئی، حاکم اگر وہ حد دے دے، وہ حد تسلیم کر لینا. جیسے کسی نے چوری کیا، ایک دینار سے زائد، 10-20 روپے چوری کیے تو ہاتھ نہیں کاٹتے، اور یہاں تو کاٹنے کا سسٹم بھی نہیں ہے، پوری حد بھی کرے تو گھر میں لے کے پھریں گے آپ کچھ تو بھی، کون چوری کرے بول کے. یہ ادھر کی بات ہے جو حاکم کی رولنگ ہے. چوری کے لیے ہاتھ کاٹنا، جب اس کے ہاتھ کاٹے گئے، وہ چوری کا جو عذاب آخرت میں ہونے والا تھا نا، اس عذاب سے وہ بچ جائے گا. حدیث دوستو، یہ جو محبت تھی اللہ کے دین سے، یہ صحابہ اکرام میں تھی. حاکم کا اختیار ہے کہ سامنے والے کے کبیرہ گناہ معاشرے میں ہوتے ہوئے اسے موقع دے توبہ کرنے کا، اصلاح کرنے کا، یا سزا بھی دے سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیف عام العلوم کتاب پیج نمبر 146 میں واقعہ درج کیا گیا حدیث کی کتاب سے، معاذ ابن مالک رضی اللہ عنہ صحابی آئے، آ کے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے، کبیرہ گناہ اور طریقہ کفارے کا، یہ آپ اور ہم کرنا نہیں ہے، ویسی سچویشن نہیں ہے، اس میں بھی گنجائش ہے، چاہے تو توبہ بھی کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں صحابہ کرام، مائز کا طریقہ یہ تھا، اپنے ہاتھ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دے دیا، دے کر کہتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ یہاں سے، توبہ کرو اللہ عز و جل سے، اور رجوع کرو اللہ کے دین کی طرف. جاؤ یہاں، صحابہ کی ادب اور احترام کا طریقہ یہ ہے، تھوڑی دور چلے گئے وہ بات رکھنے، پھر پلٹ کر آئے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مائز کو پاک کر دیجئے، میرے گناہوں کا بوجھ ہے، حد لگا دیجئے، آپ مجھے پاک کر دیجئے، جان چلی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مائز چلے جاؤ یہاں سے، اللہ سے خالص توبہ کرو، رجوع کرو دین کی طرف. پھر ادب اور احترام یہ، پھر چلے گئے کچھ قدم آگے وہ بات رکھنے، پھر پلٹ کر آئے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے. کہا مائز چلے جاؤ یہاں سے، تیسری مرتبہ کہا، چلے جاؤ یہاں سے، خالص توبہ کرو تمہارے گناہوں پر، رجوع کرو اللہ کے دین کی طرف. پھر چلے گئے، پھر پلٹ کر آئے. یہ ادب اور احترام اور اطاعت کا جذبہ ہے. بات تو منوانے کے لیے آئے تھے، لیکن ٹھہرے نہیں، جاؤ بولے تو وہ اطاعت کر کے آئے. یہ دین ہے، جتنا کرو بولے، جیسا کرو بولے، جب کرو بولے، جس طریقے سے کرو بولے، وہ کر لینا. چوتھی بار ہاتھ میں ہاتھ دے کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجیے. مائز کیا ہوا تجھ سے، کس چیز سے پاک کروں؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مائز نے زنا کیا ہے، مجھ سے زنا ہو گیا، آپ رجم کی سزا سنا دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تو شراب پی کر ہے؟
कहा नहीं, एक आदमी उठे मुंह के पास नाक ले जाके सूंघे कि वो आ रही है, कहा अल्लाह के नबी सल्लम नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या तू पागल है, कहा नहीं मैं पागल नहीं हूं। कहा माइस क्या सच में तुझसे जिना हुआ है, कहा अल्लाह के नबी सल्लम हां। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं क्या तूने औरत को छुआ, क्या तूने औरत को बोसा दिया, या तूने औरत को देखा, ये तीनों चीजें जिना की कैटेगरी के हैं। जब उन्होंने बोल दिए थे मैं जिना किया, तब जिना की लोअर कैटेगरी पूछे, घूरना भी गैर महरम औरत को बेवजह के जिना में है, छूना भी जिना में है। तो कहा अल्लाह के नबी सर मैंने ये नहीं किया, मैंने जिना कर लिया है। तो आप सचरम ने आखिरी सवाल पूछा माइज क्या तू शादीशुदा है, इसलिए कि गैर शादीशुदा के लिए 100 दुर्रे हैं और शादीशुदा है जब कहा, और माइज तू जब पाक होना चाहता है बार बार कह रहा है मैंने तुझसे कहा था तौबा कर ले रुजू कर ले अल्लाह अज़्ज़ा वजल से, तू बार बार चाहता है। तब अल्लाह के नबी ने सुना कि तू शादीशुदा है, कहा इसे बकी अल गरकद जो मुसलमानों के कब्रस्तान है आज और वहां ईद की नमाज भी पढ़ाई जाती थी, कहा वहां ले जाओ और पत्थर से संसार कर दो। साहबा इकराम कहते हैं माइस को ले गए, उसके जज्बे का आलम कि हम माइस के लिए गड़ा नहीं खोदे उसे गाड़ने और ना माइस को बांधे। हर्रा नाम से इलाका था जहां पथरीली इलाका था, माइस पर जब हम पत्थर उठाए इस गुनाह की सजा देने के लिए हाकिम के ऑर्डर पर उसके कफारे की ख्वाहिश में ताकि उस जिना के अजाब से आखिरत में बच जाए, वो निकल के भागा, हम उसके पीछे भागे यहां तक के हर्रा पर रुक गया, हम हर्रा पर नोकीले पत्थरों से मारे, यहां तक के बड़ा सा पत्थर उठाकर डाला वो मर गया। जब माइस को एहसास हो रहा था कि पत्थर से मैं मर जाऊंगा, भागने लगे लेकिन साहबा पीछे जाके मारे, इतना गम हुआ उनको, दो या तीन दिन तक सदमा था, सन्नाटा था सहाबा की मजलिसों में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइस को जब हम मार रहे तो वो भाग रहा था, ये रूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। कहा काश काश के तुम तो माइस को छोड़ देते, वो अल्लाह से खालिस तौबा कर लेता उस कबीरा गुनाह पे और रुजू कर लेता और अल्लाह उसकी तौबा कबूल कर लेता। ये भी है फिर इनसे कबायर हुए खालिस तौबा करो रुजू करो, ये भी कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, माइस के लिए भी यही कहा। दो तीन दिन ऐसी गए, तीसरे दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सहाबा की मजलिस में आकर कहा माइस के लिए मगफिरत की दुआ करो। सब ने कहा अल्लाह माइस की मगफिरत फरमा दे। जैसे दुआ हुई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खुशखबरी दी, अजीज दोस्तों अलकबायर जो इर्तिकाब हो चुके हमारी जिंदगी में अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। कहा ए साहब अब मायूसी छोड़ दो, ये गम की मजलिसें छोड़ दो, अरे माइस ने तो ऐसी मिसाली तौबा की है, अगर उसकी तौबा को एक खौम में मार दी जाए वो खौम की माफिरत के लिए उसकी तौबा काफी है। ये तौबा नसूहा है दोस्तों, रुजू करना इखलास के साथ अल्लाह अज़्ज़ा वजल के दरबार में खालिस अपने आप को सबमिट कर लेना। मुस्लिम वही है जो अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी के हवाले कर देता। कुल्लू बनी आदम खता, उन किससे गुनाह नहीं हुए, क्या बोलने वाला फरिश्ता है या सुनने वाले फरिश्ते, कुल्लू बनी आदम खता, हर कोई खताकार है। ये रात रुजू करने वाली रात, ये रात मगफिरत मांगने वाली रात, ये रात दिलों की सफाई करने वाली रात। कबायर इबादतों में हुए माफी मांगिए, कबायर हुकूकुल इबाद में हुए अल्लाह अज़्ज़ वजल रुजू कीजिए ताकि अल्लाह ताला जो सो हमारे कबीरा सगीरा गुनाहों को जो सो बख्श दे। आखिरी बात, कबीरा गुनाहों के कफारा ये है सच्ची तौबा, अल्लाह ताला से तमाम कबीरा गुनाहों को माफ कर देते। सच्ची तौबा करने वालों से अल्लाह ताला ने सारे गुनाह माफ करने का वादा फरमाया है। गुनाहों से सच्ची तौबा करने वाला इस तरह गुनाहों से पाक हो जाता है जिस तरह कभी गुनाह किया ही थे नहीं। मौत से पहले आखिरी नुक्ता, मौत से पहले पहले हर इंसान अपने गुनाह माफ करवा ले, ये जरूरी है। किससे पहले? सकरात से पहले। सकरात क्या है? इंसान मरजुल मौत में है, मरने पर है, मरने से पहले तौबा कर लो, मरने से आखिरी लम्हों से पहले तौबा कर लो।
लेकिन इंसान की मौत का वक्त जब आता ना, लास्ट स्टेज जो है वो सकरात है। सकरात जब तारी हो जाता उसके बाद तौबा फायदे की नहीं है। मिसाल फिरौन को जिंदगी भर मूसा अलैहिस्सलाम बताए आ जा रहा है रास की तरफ, हत्ता के वही फिरौन जो उस रसूल को कत्ल करने निकला समंदर में तो रास्ता बन गया, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेके उसी रास्ते के पीछे निकले। हत्ता के जैसे आया वो समंदर को हुक्म अल्लाह ताला उसी में डुबाना शुरू कर दिए। जब गर्क होने लगा फैसला अल्लाह का हो गया, सकरात का वो करीब आ गया, कहने लगा मैं ईमान लाया मूसा और हारून के रब पर, अल्लाह ने कहा सिरा ईमान लाना कोई फायदेमंद नहीं है, अल्लाह के अजाब का फैसला आने से पहले तौबा कर लेना या दूसरा सकरात तारी होने से पहले तौबा कर लेना। ये इनफरादी तौर पर है, उमूमी तौर पर भी पूरी दुनिया के लोगों के लिए वक्त फाइनल है। वो वक्त से पहले इंसान नहीं पूरी कौम तौबा कर ली तो बेहतर है। तौबा करने में अल्लामा शेख उसैमी रवा ने कहा एक तो ईमान नए लाया सो वाला आदमी अगर ईमान लाना चाहेगा ईमान कबूल नहीं होगा। दूसरा मुसलमान है नेक अमल कर रहा लेकिन कुछ बुराइयों को छोड़ना चाहता था, वो वक्त आ गया, अगर वक्त आने के बाद अपनी इस्लाह भी करना चाह रहा वो इस्लाह भी नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर, मतलब दो तीन चार नमाज़ पढ़ने की आदत थी, जुम्मा पढ़ने की आदत थी, ईद पढ़ने की आदत थी, वो वक्त आ गया माशरे में, आप पूरी जिंदगी नमाज पढ़ लो उसके बाद की वो कबूल होने वाली नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया इस बात के बारे में, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, हल यंज़ुरूना इल्ला अन तातियहुमुल मलाइका औ यातिया أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون। क्या वो सिर्फ इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि उनके पास फरिश्ते आए या आपका रब आए या आपके रब के बाद निशानी आए? मतलब आप मुशरिकीन मक्का क्या बोलते थे, ईमान लाते जरा अल्लाह को तो बता दो, ईमान लाते जरा आखिरत को तो बता दो, जो अजाब अजाब हो रहे हैं वो तो बता दो, जरा निशानियां तो बता दो, जरा सीढ़ी लगा के आसमान पे चढ़ के तो बताओ। इतनी बड़ी बड़ी बातों के इंतजार में है क्या तुम? रसूल की गवाही दिल में नहीं उतर रही, अल्लाह की गवाही दिल में नहीं उतर रही तुम्हारे? तो अल्लाह ने क्या कहा, जिस दिन आपके रब की बाज निशानियां आ जाएंगी तो किसी ऐसे शख्स का ईमान लाना फायदा नहीं देगा जो निशानी के आने से पहले ईमान नहीं लाया था हो और उसे अपने ईमान में कोई नेक अमल नहीं किया था, उसका नेक अमल करना भी कोई फायदा नहीं होगा। अब तुम इंतजार करो, हम भी जो से इंतजार कर रहे हैं। अल्लाह मैं शेख हुसैमीन और दीगर उलमा इकराम ने इस आयत के हवाले से कयामत की निशानों में निशानी बताई है। यह निशानी कयामत की जब जाहिर हो जाएगी, सारी कायनात के लोग जो ईमान लाना चाहेंगे ये निशानी से पहले ईमान ला लेना, निशानी आ जाएगी ईमान लाना फायदा नहीं होगा, निशानी आने के बाद उमूमी तौर पे इस्लाह करना भी फायदा नहीं होगा। अपनी नस्लों को ये तालीम देते जाइए कि आने वाले दौर में इस निशानी से पहले अपनी इस्लाह कर लेना। वो कब आने वाली निशानी है वो अल्लाह आलम, ये भी बात समझिए, बहुत दूर की बात चल रही, चलते रहो। हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा जब तीन निशानियां जाहिर हो जाएंगी फिर किसी इंसान का उसके लिए ईमान लाना फायदा नहीं होगा जो पहले ईमान नहीं लाया था या उससे पहले अपने ईमान में कोई खैर इस्लाह करना चाहता था इस्लाह भी नहीं कर चुकेगा। जिसमें सबसे पहली है सूरज का मगरिब से निकलना, जमीन पर धुआं का नमोदार होना या जमीन पर एक जानवर निकलेगा दाबतुल अर्द, वो जानवर लोगों को बोलेगा अल्लाह के दिन की तरफ आ जाओ। ये तीन निशाने जब जाहिर हो जाएंगी ना ईमान लाने वाला ईमान लाना फायदा होगा, ना आप सोच रहे थे झूठ बोलना छोड़ूंगा नमाजों की पाबंदी कर लूंगा फला हरकत छोड़ दूंगा, वो हरकत का भी कोई जैसा फायदा नहीं। जिसने सूरज के मगरिब से तुलू होने से पहले तौबा कर ली अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमा लेगा। यह मामला पूरी कौम के लिए, इंडिविजुअल तौर पे तो सकरात आने से पहले, इंडिविजुअल लेवल पे तो अजाब का फैसला आने से पहले, उमूमी तौर पे भी अजाब का फैसला आने से पहले। लूत अलैहिस्सलाम की कौम पे अजाब आया, फरिश्ते आ गए बस्ती में खूबसूरत लड़कों की शक्ल में, क्यों? होमोसेक्सुअलिटी की आदत हो गई थी,
ऐसा आज के माशरे में बढ़ता हुआ देखिए, अब तो कानून भी बन गया अपने बाद मुल्क में भी, लड़का लड़की, लड़का लड़का शादी कर सकता, लड़की लड़की शादी कर सकती। ऐसे ऐसे तरीके हैं ट्रांसजेंडर, लड़के लड़कियों की शर्मगा की जैसी जो सो चीजें इख्तियार कर ले रहे ट्रांसजेंडर। ऐसा भी तरीका आ गया है दुनिया के अंदर, अभी एक बीवी है, मियां है, जिंदगी गुजार रही, बीवी को ख्याल आ रहा मेरे को ऐसा महसूस हो रहा कि मैं मर्द से ज्यादा औरत को पसंद करती हूं, तो दुनिया में सिस्टम भी आ गया, मर्द क्या कर रहे हैं, तुम परेशान ना को मेरे साथ जिंदगी गुजारो, मैं एक औरत को लाके तुम्हारे पास छोड़ देता हूं। ये औरत अपनी ख्वाहिशात ये औरत से भी गुजार रही, ये आदमी ये ख्वाहिशात अपनी औरत से भी कर रहा, वो दूसरी औरत को जो किराए पे ला उससे भी कर रहा। ये माहौल जो आज के जमाने में आ गया, तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम का तड़सता है। हुआ ये कि अजाब का फैसला आ गया, खूबसूरत फरिश्तों की शक्ल, इंसानों की शक्ल में फरिश्ते आ गए लूत अलैहिस्सलाम के घर पे, कौम दौड़ती हुई आई, इनसे हम बिस्तरी करना है, इनसे मामला करना है। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा मेरी बेटियां इस उम्मत की लड़कियां तुम्हारे लिए, उनको छोड़कर तुम लड़कों के पीछे आ रहे। हत्ता के कौम आगे बढ़ी, लूत अलैहिस्सलाम से फरिश्तों ने कह दिया अब आप निकल जाइए बस्ती से, और लूत अलैहिस्सलाम पलट के भी नहीं देखना, अल्लाह अकबर। सुबह जब आ गए, कुरान की आयत पढ़ के देखिए क्या अंदाज है बयान है अल्लाह अज़्ज़ा वजल का, अलैहिस्सुबहु भी करीब, अरे क्या सुबह करीब नहीं आ गई। जब सुबह का फैसला हुआ पूरी ख्वाब को हवा दिया गया ऊपर से नीचे तक, कोई इसलाह नहीं कर सका। जब अजाब फैसला आ जाता दिलों पे भी मोहर लग जाती। तो अजीज दोस्तों कहा अल्लाह ताला रात को अपना हाथ कुशादा करते हैं ताकि दिन का गुनहगार तौबा कर ले, और अल्लाह ताला दिन के वक्त हाथ खुला रखते हैं ताकि रात का गुनहगार अपने नेक आमाल की तरफ आ जाए, गुनाह से तौबा कर ले। हत्ता के अल्लाह ताला के जो निजाम है सुबह और शाम को मगफिरत करने का, सूरज मगरिब से तुलू होने तक अल्लाह का निजाम बाकी रहेगा। उमूमी तौर पर माशरे में अदीज दोस्तों जिस किस्म से माशरा आज आगे बढ़ रहा, उस जमाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। हदीस अल्लाह के नबी सल्लम की याद रखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये दीन जब आया था अजनबी आया था, अनकरीब दीन अजनबी हो जाएगा। जब आए थे सहाबा कराम दीन लेकर, हंसते थे लोग, अरे 300 की पूजा छोड़ के एक अजनबी थे, कितने 20, 30, 40, 50 लोग, अनकरीब ये दीन अजनबी हो जाएगा। आज अजनबी है दीन, आप अगर दाढ़ी छोड़ रहे हैं तो हंस रहे लोग खानदान में, अजनबी। आप अगर एक से ज्यादा शादी कर लिए तो चार बिला बना के रखना पड़ रहा छुपने के वास्ते, अजनबी हो गया दीन, लोग ताज्जुब कर रहे हैं। तो दीस दोस्तों वो माशे की तरफ जा रहे हैं, हम अजनबी नहीं बनना, हिदायत अल्लाह की है, हिदायत संभाल के रखना। वो सल्लल्लाहु अलैहि नबीना मोहम्मद व अला आलिही व सहबीही व सल्लम तस्लीमा कथीरा।